आई होप आप सब अच्छे होंगे। हमारे पास ये है डे 6 और ये है हमारी वीडियो 1। आज के इस वाली वीडियो में मैं बहुत प्यारी चीज़ बताने वाला हूँ। आप लोग अपने मैप के अंदर ऑडियो को किस तरह ला सकते हो। जैसे कुछ लोग फा वाली साउंड यूज़ करते हैं, तो उसके लिए तो आप अपनी हिसाब से मैप देखो। यहाँ पे फ़िलहाल मैं यही एक बर्न हाउस लगा रहा हूँ और एक प्लेयर यहाँ पे लगाऊंगा, प्लेयर स्पॉन डिवाइस, ताकि प्लेयर स्पॉन हो। यहाँ पे मैंने लगा दिया। अच्छा, इसके तरीके ये है, यहाँ पे आप आ जाएं। अच्छा, ख़ुद अपनी ऑडियो भी आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। माई रिसोर्सेज पे जाके यहाँ पे आप अपना गो अपलोड करके नहीं, माई रिसोर्सेज पे जाके आपने यहाँ से अपनी ऑडियो अपलोड करनी है। ये यहाँ से अपलोड होती है। अच्छा, फ़िलहाल इसको छोड़ते हैं। हमारा जो काम है वो इस तरह की वो से है। ये जो हमारे पास ऑडियो आ रही है, तो यहाँ पे मैं कोई देखता हूँ, ये लेवल ही कर देते हैं। फ़िलहाल मुझे ये पता है क्योंकि मैंने माइक फ़ोन को लगाया है, हेडफोन लगाया नहीं है, तो मुझे आवाज़ नहीं आएगी। अब जो भी इसमें है तो व्हाटएवर, वो अच्छी बात है। ये मैंने आपको सुना दिया, बस ठीक है। आप लोगों ने सुन लिया, लेकिन मैंने नहीं सुना। मैं बाद में सुनूंगा, अगर कोई गलत हुआ तो मैं दोबारा से इसको ऐड करूँगा। अच्छा, इसके इंस्ट्रक्शन ये है कि आपने यहाँ पे आना है ऊपर, ये जो ऊपर लाइन्स है, यहाँ पे आपने विजुअल प्रोग्रामिंग सेलेक्ट करनी है। अगर नहीं आ रही ना, तो आपने मेक श्योर कि ये जो सिंपल मोड है क्रिएशन सेटिंग में, पहले वाले में, तो आपने इसको एडवांस सेटिंग कर देना है, एडवांस मोड। तो उसके बाद आपकी विजुअल प्रोग्रामिंग आ जाएगी और आप देखना मैं ये किस तरह लगती है। आप लोगों ने आना है, अपने एक इवेंट बनाना है। इवेंट का मतलब कुछ हो जाए, तो यहाँ पे इवेंट को मैं बना देता हूँ, कोई प्यारा सा इवेंट लगा देते हैं यार। कौन सा प्यारा होगा? स्पेसिफाइड आइटम इज़ परचेज्ड, एनी टिप्स टू बटन, ये भी ठीक है। कंट्रोल स्पेसिफाई नहीं यार, ऐसी कोई इवेंट बनाते हैं कि बंदा कोई मैसेज ही सेंड कर दे। मैसेज सेंड कर दे तो ये ठीक रहेगा ना। अगर कोई स्पेसिफाई वो मैसेज सेंड कर दे तो उसके बाद ही आवाज़ आ जाए। तो हम देखते हैं मैसेज वाला कौन सा है। व्हेन, ये क्या लग गया, इसको पहले हटाते हैं, उसके बाद आ जाते हैं अपना मैसेज वाले डिवाइस पे। एनी प्लेयर लीव्स द ट्रिगर एरिया, नहीं, ये वाली भी नहीं। यहाँ पे आपको चीज़ें देखनी पड़ेगी, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसमें बंदा कंफ्यूज हो जाता है। यहाँ पे मैं साइडों पे देख देता हूँ, नहीं है तो यहाँ पे मैं सर्च भी कर सकता हूँ। एनी प्लेयर सेंड स्पेसिफिक। अच्छा, अब देखते हैं कि क्या कोई डिवाइस नहीं है इस पर स्पेसिफाइड। अच्छा, नहीं है तो कोई मसला नहीं है। यहाँ पर हम मैसेज लिख देते हैं। एनी प्लेयर सेंड चैट मैसेज, कोई भी प्लेयर क्या कुछ भी चैट मैसेज सेंड करे, वो कुछ भी हो सकता है। और उसके बाद आपको एक्शन में आना है और यहाँ पे आपने ऑडियो में SFX में आना है और यहाँ पे आपने SFX में जाके सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा है क्रिएट ऑडियो। क्रिएट ऑडियो पे आपने क्लिक करना है, इस तरह इसको लगा देना है क्रिएट ऑडियो को। और ऑडियो प्रीसेट में आपने जाके अपनी प्रीसेट ढूंढनी है। मेरे पास ये ले फेवरेट्स में ही पड़ा होगा। अब मैंने ये ले यहाँ पे लगा दिया और उसके बाद टारगेट जो हमारा बनेगा वो होगा प्लेयर करेक्टर। प्लेयर करेक्टर जो है वही टारगेट होगा अपना। और इसके बाद क्या है, रिट्रीव लॉग, रिट्रीव, अरे नहीं यार, इसमें नहीं। अच्छा, मेरे ख्याल में ये है प्लेयर करेक्टर अनस्पेसिफाइड टीम। आप अपने हिसाब से जिस टीम के अंदर भी सेट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं अगर यहाँ पे क्लिक कर दो प्लेयर करेक्टर कंट्रोल करेक्टर,
इसमें आपने इस पे प्लेयर पे क्लिक करना है और प्लेयर करेक्टर कंट्रोलर नहीं यार, अच्छा फ़िलहाल इस वाली सेटिंग को अभी नहीं छेड़ते, मैं आपको एक सेटिंग बता देता हूँ। इस पर क्लिक करना है और आपने स्पेसिफाइड टीम, यहाँ पे मैंने 1 लगा दिया, ये फिर बाद में देखेंगे। और यहाँ पे रियल नंबर जो है वो आपका मतलब कितने सेकंड का ये होगा, तो मैं 2 सेकंड का ही कर देता हूँ और यहाँ पे मैं इसको सेव कर देता हूँ। अब सेव करने के बाद मैं प्ले टेस्ट पे आता हूँ। प्ले टेस्ट में यहाँ पे मैं कुछ भी अगर मैसेज लिखूँ जैसे कि 1 किया, वो देखो मार्क भी बनी और आवाज़ भी आ गई। और आई होप आवाज़ आई होगी, अगर नहीं आई तो मैं एक बार फिर से अपने ऑडियो में जाके, नहीं आवाज़ें मेरे सारे इनेबल है और मैं कर देता हूँ 0, फिर भी आवाज़ आई, नाइस, बहुत अच्छी बात है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं इस वीडियो को देखूंगा, अगर आवाज़ नहीं आ रही हो तो दोबारा से बनाऊंगा, तो होप आवाज़ आ रही हो और मुझे दोबारा से ये ख्वारी ना करना पड़े। और बाकी बहुत सारे मैप अच्छे मैप आने वाले हैं, क्योंकि ये 100 डेज़ में 300 मैप्स हमने बनाने हैं। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना लाइक और सब्सक्राइब कर देना। गुड बाय, सी यू।